फ्रेंड्स वेलकम टू बायोलॉजी ऑनलाइन सेशन क्लास 12 सब्जेक्ट बायोलॉजी. टुडेज चैप्टर इज प्रिंसिपल्स ऑफ इनहेरिटेंस एंड आई एम जी आर चोपड़े पीजीटी बायोलॉजी जेएनवी सांगली. सो प्रिंसिपल्स ऑफ इनहेरिटेंस व्हाट वी आर गोइंग टू स्टडी मेंडल्स लॉ ऑफ इनहेरिटेंस इनहेरिटेंस ऑफ वन जीन inheritance of two genes, sex determination, mutation and genetic disorders. So these points we are going to discuss in three different sessions. Now why the elephant always gives birth only to a baby elephant? Kyun aisa hota hai? Mango seed forms only a mango plant. Aisa kyun hota hai? Okay, so are the offsprings identical to their parents? क्या वो बिल्कुल उनके जेरोक्स कॉपी होते हैं या नहीं? So generally we see that elephant will give birth to elephant, लेकिन it is similar but not identical. आप अपने पेरेंट जैसे दिखते हैं लेकिन बिल्कुल वैसे नहीं. So this is the differences and that is our chapter principles of inheritance. Then why not any other organism, yeah, plant or animal? So to understand this one, we have to know what are the Mendel's law of inheritance. Gregor Mendel conducted a hybridization experiment on a garden peas for 7 years from 1856 to 1863. See, itna saal lagta hai. कोई भी एक रिसर्च करने के लिए. सो दिस मच. सो बाय डूइंग दिस वर्क ही प्रपोज द लॉज ऑफ इनहेरिटेंस. उन्होंने बहुत सारे नियम दिया द लॉज ऑफ इनहेरिटेंस इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स. ही इन्वेस्टिगेटेड द कैरेक्टर्स इन द गार्डन पी प्लांट वेयर दे आर मैनिफेस्टेड या लुक इन टू अपोजिट ट्रेड्स. Example, the tall trait and dwarf. So height is the character. लेकिन उस height में कुछ plants tall दिखते हैं और कुछ plants short दिखते हैं. That is the observable characters को हम बोलते हैं इधर trait. See, this is a pigeon pea या garden pea का flower, and he is none other than the father of genetics, Mendel. Now you can see here. So how he did this experiment? ये experiment देख सकते हैं आप. That is cross pollination. देन क्वेश्चन आता है इतने सब कुछ प्लांट्स थे दुनिया में गार्डन पी क्यों उन्होंने सिलेक्ट किया. सो दिस इज ए टॉल प्लांट पी. सो दीज प्लांट्स आर वेरी स्मॉल एंड ईजी टू ग्रो एंड ईजी टू क्रॉस ब्रीड या क्रॉस पोलिनेशन आसानी से कर सकते हैं बिकॉज इट एग्जिबिट ए नंबर ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स. 7 pair या 14 कैरेक्टर्स उसको नजर आ गए ट्रेड्स नजर आ गए. द फ्लावर्स आर सेल्फ पोलिनेटेड सो दे नेवर ओपन क्लिस्टोगैमस है सो गारंटी वहां पे. इट इज ए एनुअल प्लांट यानी पूरा साइकिल कंप्लीट इन वन सेशन एंड प्रोड्यूस मोर नंबर ऑफ सीड्स बाय वन प्लांट. दे हैव मेनी ट्रू ब्रीडिंग वराइटीज आर अवेलेबल इन द लोकल मार्केट. So this is the characters or structure of a pea. We have studied in the 11th standard. It will show the vexillary type of aestivation. Petal, stigma, 10, 9 plus 1 arrangement, stamens are there. Ye sab kuch padha hai. Now these are traits what the Mendel studied. See the character, yahan pe characters hai. Okay, seed shape. Then there is a one trait called dominant that is round, a round seed hai. And another one is recessive seed that is wrinkled. Similarly, seed color yellow or green. So yellow is dominant over green seed. Then flower color violet. Yeah, sometime here red also they referred is dominant over a white flower. Then pod shape of the pod full yeah constricted. Then pod color see here green. Just you don't be get confused. Either yellow seed color है, either green pod color है. Yellow seed color, green seed color के ऊपर dominant है, और green pod color is dominant over yellow.
देन फ्लावर पोजिशन, सी हियर इट इज एक्साइल एंड हियर इट इज एक्साइल एंड हियर इट इज टर्मिनल. देन स्टेम हाइट दैट इज टॉल इज डोमिनेंट ओवर ड्वार्फ. ओके नाउ कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट स्टडीड बाय द मेंडल. यू कैन सी हियर, सी इफ यू सी दिस सीड इट इज अ राउंड सीड, बट इफ यू सीड इफ ऑब्जर्व हियर दिस इज अ रिंकल्ड सीड. या इवन दिस इज लुक्स लाइक लिटल बिट ग्रीन एंड दिस इज ए लिटल बिट येलो. सो दिस इज वॉट इज स्टडीड. नाउ यू प्रिपेयर दिस लिस्ट. दिस लिस्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट. स्टेम हाइट टॉल ड्वार्फ, फ्लावर कलर वायलेट या वाइट, फ्लावर पोजिशन एक्साइल या टर्मिनल, पॉड शेप पॉड कलर, सीड शेप एक्सेट्रा एक्सेट्रा. सो ये सभी आप यहाँ पे देख सकते हैं. सो दिस इज हाउ ओके इट विल यूज टू स्टडी द डिफरेंट कॉन्ट्रास्टिंग ए कैरेक्टर्स. ओके नाउ हाउ मेंडल डिड द एक्सपेरिमेंट. सो फर्स्ट ही सिलेक्टेड द ट्रू ब्रीडिंग दैट इज प्योर ब्रीडिंग पी लाइन्स. मीन्स अगर सौ सीड टॉल प्लांट बोल के ले लो एंड इफ यू सो दैट सीड ऑल विल बिकम टॉल ओनली, नो एनी अदर प्लांट. सो दैट इज कॉल्ड प्योर या ट्रू ब्रीडिंग लाइन. अगर राउंड सीड है बोल के अगर आपने सो किया तो सभी के सभी सीड्स उसके राउंड ही होना चाहिए, दूसरा नहीं आना है. प्लांट का हाइट कोई भी हो सकता है ऐसा. देन ही कंडक्टेड आर्टिफिशियल पोलिनेशन या क्रॉस पोलिनेशन. देन ही ऑप्टेंड F1 जनरेशन दैट इज फर्स्ट फिलिल जनरेशन. इधर F स्टैंड फॉर फिलिल दैट इज प्रोजेनी. देन ओनली वन कैरेक्टर या ट्रेट एक्सप्रेस्ड इन F1 आउट ऑफ टू, टॉल है ड्वार्फ है. अगर सिर्फ टॉल है एक्सप्रेस होता है सो टॉल इज ए डोमिनेंट एंड रिसेसिव वो शॉर्ट है या ड्वार्फ है. देन ही सेल्फ पोलिनेटेड ऑल F1 ऑफस्प्रिंग्स प्लांट्स. सेल्फ पोलिनेशन वो नेचुरली होता है, करने की जरूरी नहीं है. क्यों? क्योंकि फ्लावर्स आर सेल्फ पोलिनेटेड. क्यों किया? टू गेट F2 जनरेशन. और F2 जनरेशन में उसको क्या मिला? ही गॉट द रेशियो 3:1 यानी टॉल और शॉर्ट या ड्वार्फ. 3 आर टॉल एंड 1 इज ड्वार्फ आउट ऑफ 4. या आउट ऑफ 100 75% टॉल एंड 25% उसको ड्वार्फ मिले. दिस इज हाउ ही स्टडीड. सी दिस इज ए टॉल प्लांट और ड्वार्फ प्लांट. नाउ ये आपको मालूम है ही रिमूव दिस ऑल एंथर्स. ओके सो व्हेन यू रिमूव दैट एंथर इट इज कॉल्ड ए मैस्कुलेशन प्रोसेस. देन दैट विल बिकम फीमेल फ्लावर. दिस इज द फीमेल पेरेंट एंड दिस इज द मेल पेरेंट. नाउ ट्रांसफर द पोलन ग्रेन्स हियर. ओके सी दिस इज द टेक्निक हाउ दे विल ट्रांसफर. एंड देन ही गॉट दिस प्लांट्स इन F1 जनरेशन एंड सी वॉट इज द रिजल्ट. द ऑल प्लांट्स इन F1 जनरेशन आर टॉल. सो सिर्फ टॉल मिला टॉल और डॉर्फ में से. इन द सेम वे राउंड सीड और व्रिंकल सीड पहले जनरेशन में राउंड ही आ गए. या येल्लो कलर और ग्रीन सीड में ऑल F1 प्लांट्स आर येल्लो. सो वन इज एक्सप्रेस वन इज नॉट एक्सप्रेस. और जो ट्रेट एक्सप्रेस होता है क्रॉस पोलिनेशन करने के बाद दैट ट्रेट ही कॉल्ड डोमिनेंट ट्रेट. तो देन ही प्रपोज इनहेरिटेंस ऑफ वन जीन. ही क्रॉस टॉल एंड डॉर्फ पी प्लांट. देन ही कलेक्टेड द सीड्स प्रोड्यूस्ड एज ए रिजल्ट ऑफ दिस क्रॉस एंड ग्रीव देम सो देम टू जनरेट द नेक्स्ट जनरेशन प्लांट्स दैट इज कॉल्ड फर्स्ट फिलिल या हाइब्रिड जनरेशन. दिस जनरेशन इज रेफर्ड एज फिलिल वन प्रोजेनी और F1 जनरेशन. F का मतलब फिलिल. देन ही ऑब्जर्व दैट ऑल F1 प्लांट्स जो F1 प्रोजेनी है दे आर टॉल नो वन इज ड्वार्फ. सो ही मेड द सिमिलर ऑब्जर्वेशन फॉर अदर पेयर्स ऑफ द ट्रेट्स जितने भी 7 है. और हर जगह पर ही फाउंड दैट F1 ऑलवेज रिसेम्बल आइदर ऑफ द वन ट्रेट. और जो रिसेम्बल करता ही कॉल्ड डोमिनेंट. जो नहीं एक्सप्रेस होता ही कॉल्ड रिसेसिव ट्रेट. ओके सी हियर. देन मेंडल देन सेल्फ पोलिनेटेड दिस टॉल F1 प्लांट्स. एग्जाम्पल इन फिलिल 2 या F2 जनरेशन some of the offsprings
आर डार्फ एंड दैट वॉज नॉट सीन इन द F1 जनरेशन इज नाउ एक्सप्रेस. जो F1 जनरेशन में हिडन था, एक्सप्रेस नहीं हुआ था, अभी F2 जनरेशन में वो एक्सप्रेस हो रहा है. सो द प्रोपोर्शन लेकिन अलग है. द प्रोपोर्शन वेयर द डॉर्फ वेयर 1/4 यानी 25% ऑफ F2 प्लांट्स एंड 3/4 ऑफ द F2 प्लांट्स वेयर टॉल दैट इज 75%. देन यू कम टू ए कंक्लूजन ऑफ ए रेशियो. द टॉल एंड डॉर्फ ट्रेड्स वेयर आइडेंटिकल टू देयर पेरेंटल टाइप, जो पेरेंट हमने लिया था, एंड डिड नॉट शो एनी ब्लेंडिंग. पहला वो सोचा था कि ब्लेंड हुआ होगा, टॉल में शॉर्ट ब्लेंड हुआ इसीलिए एक्सप्रेस नहीं हुआ. लेकिन जब सेल पोलिनेशन किया F2 मिला, देर इज नो ब्लेंडिंग. सी दिस इज वॉट इज एक्चुअल रिजल्ट. सी जब टॉल और डॉर्फ इतने मिले एंड द रेशियो निकाला तो 2.84:1, सो इट इज इक्वल टू 3:1. सो हर जगह पर यू कैन सी द रेशियो इज अप्रोक्सीमेटली 3:1 है. और यहाँ पे ये साइड में ऑल दीज आर डोमिनेंट ट्रेट एंड ऑल दीज आर रिसेसिव ट्रेट. सो एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है विच ट्रेट इज डोमिनेंट ओवर विच. तो पर्पल ने फ्लावर कलर लेना है, फ्लावर और पोजिशन में नहीं करना है. फ्लावर कलर में पर्पल इज डोमिनेंट ओवर वाइट और फ्लावर पोजिशन में एक्सियल पोजिशन इज डोमिनेंट ओवर टर्मिनल. और दिस इज ओनली फॉर पी प्लांट नॉट इन अदर. ओके, तो मेंडल ने स्टडी किया. येलो कलर इज नॉट डोमिनेंट ओवर इधर ग्रीन, ऐसा नहीं है. ये सभी डोमिनेंट है, ये सभी रिसेसिव है, कॉन्ट्रास्टिंग. ओके, नाउ लुक एट दिस जिप एनिमेशन. आपको पता चलेगा टॉल इधर लिया डॉर्फ एंड दिस कैपिटल टीटी स्मॉल टीटी रिप्रेजेंट्स ए जीन्स. नाउ सी हियर वन गैमेट फ्रॉम हियर दे कैरी वन. Then a capital T small t. So this is a hybrid. Then again they will self pollinated. See the gametes either. Either three types gametes. Okay. I say then see three are tall. But here if you see that capital TT or other small TT. Observation. Propose that something was being stably pass. Kuch na kuch pass hote rehta hai. Next generation down. Unchanged. Change nahi hota hai. Uska pehla observation. From parent to offsprings through the gametes. Gametes leke jate over successive generation. And whatever it is passing something, he called a factors. Aur aaj hum Mendelian factors ko we represent genes. What are genes? Genes are the unit of heredity or inheritance. They contain the information that is required to express a particular trait in an organism. Jaise tall ke liye ek gene, dwarf ke liye ek gene, round seed, wrinkles. So every trait has one gene. So genes which code for a pair of contrasting trait ya alternate form of same is called as alleles. What are alleles? With the genes which code for pair of contrasting traits are known as alleles, or they are alternative form of same gene, that is capital T small t. Ye dono alleles hai of height character. So they are slightly different, thoda sa badal hai, of the same gene. Isiliye Mendel use capital letter or small letter to represent the symbol for the genes. Now see here, the genes are located in the chromosome. For example, so here there is a purple allele of a flower color and here there is a white allele of a flower color. And these two are homologous. See homologous chromosomes. What are homologous? The chromosomes which are similar in size and structure. Homologous. Ek father se ya male se aata hai, ek mother ya female se aata hai. So they are located in a particular position और उसको हम locus या loci. Now, you should know the terms to understand genetics. So use of alphabetical symbol for each gene. जैसे element के लिए भी हम symbol use करते हैं, वैसे इधर भी symbol use किया उन्होंने.
द कैपिटल लेटर इज यूज फॉर द ट्रेट विच इज एक्सप्रेस्ड एट एफ वन स्टेज या एफ वन जनरेशन एंड वेन एवर यू राइट ए कैपिटल इंडिकेट्स इट इज ए डोमिनेंट ट्रेट. द स्मॉल दैट इज अल्टरनेट स्मॉल लेटर उसका कैपिटल टी है तो स्मॉल टी यूज फॉर द ट्रेड नॉट एक्सप्रेस्ड एट द एफ वन स्टेज. और मेंडल ने बोला उसको एफ वन स्टेज में जो एक्सप्रेस नहीं होता है दैट इज रिसेसिव यानी वो स्मॉल लेटर होगा. फॉर एग्जाम्पल हाइट कैपिटल टी इज यूज फॉर द टॉल ट्रेड एंड द स्मॉल टी यूज फॉर द ड्वार्फ ट्रेड. सो कैपिटल टी एंड स्मॉल टी आर द अलील्स ऑफ ईच अदर. तो ये दोनों अलील्स हैं. द पेयर ऑफ अलील्स ऑफ हाइट अभी हाइट के लिए कितने अलील्स हैं वुड बी कैपिटल टी टी कैपिटल टी स्मॉल टी और स्मॉल टी टी. पढ़ते समय ऐसे ही आपको पढ़ना है सिंपली डोंट से टी टी यूज लेटर कैपिटल या स्मॉल. सो होमोजाइगस द अलीलिक पेयर ऑफ जीन्स फॉर हाइट which are identical, homo, same, identical, that is capital TT and small TT. So these are called homozygous condition. Similar genes, yeah, identical genes. Capital TT and small TT are called genotypes. Here genotypes hai ne, that is internal genetic makeup. Usko hum genotype bolte hain. Then tall and dwarf. अंदर से कैपिटल टी टी है लेकिन वो बाहर से टॉल दिख रहा है. अंदर से स्मॉल टी टी है लेकिन बाहर से वो डॉर्फ है. एंड दैट ऑब्जर्वेबल कैरेक्टर्स आर कॉल्ड फिनोटाइप्स. अभी इधर फिनोटाइप है ना वॉट एवर ऑब्जर्वेबल जो हम बाहर से देखते हो फिनोटाइप जो अंदर उसका जेनेटिक मेकअप है दैट इज जीनोटाइप. तो टॉल और डॉर्फ ए फिनोटाइप कैपिटल टी टी स्मॉल टी टी या कैपिटल टी स्मॉल टी ए जीनोटाइप्स. ओके नाउ इन्फरेंस देखो क्या निकला. व्हेन द टॉल एंड डॉर्फ प्लांट प्रोड्यूस गैमेट्स बाय द प्रोसेस ऑफ मियोसिस क्योंकि गैमेट्स में हमेशा मियोसिस होता है. व्हेन मियोसिस होता है तो हैप्लॉइड दैट इज हाफ नंबर. सो द अलील्स ऑफ द पेरेंटल पेयर सेपरेट या सेग्रीगेट. क्रोमोसोम आपने पढ़ा है मियोसिस 11 स्टैंडर्ड फ्रॉम ईच अदर एंड ओनली वन अलील दैट इज कैपिटल टी या स्मॉल टी इज ट्रांसमिटेड टू ए गैमेट. ओके दिस सेग्रीगेशन ऑफ अलील्स या सेपरेशन ऑफ अलील्स इज ए रैंडम प्रोसेस एंड सो देयर इज ए 50% चांस 50-50 प्रोबेबिलिटी होती है ऑफ ए गैमेट कंटेनिंग आइदर ऑफ द अलील. Okay, कोई भी कैपिटल टी हो सकता है स्मॉल टी हो सकता है वॉट एवर इट इज. इन दिस वे द गैमेट्स ऑफ द टॉल अभी होमोजाइगस है कैपिटल टी टी प्लांट्स हैव द अलील ओनली कैपिटल टी एंड द गैमेट्स ऑफ द डॉर्फ अगेन होमोजाइगस है स्मॉल टी टी. सो ऑलवेज द गैमेट्स आर ओनली स्मॉल टी सिंगल स्मॉल टी. इधर ये पेयर में है बट ये दोनों सेपरेट होते हैं एंड विल गेट ओनली वन टी That is half the number of chromosomes. Okay? ये आपने पढ़ा है in your 11th standard. Recall the meiosis. Suppose there is a 2n number of chromosomes. So meiosis होने के बाद, so how many cells are produced? So 4 cells are produced. And all these 4 cells contain, okay, how many number of chromosomes? That is n number, haploid. ये पढ़ा है आप लोगों ने. सो ड्यूरिंग फर्टिलाइजेशन जब फर्टिलाइजेशन होता है द टू अलील्स दैट इज कैपिटल टी फ्रॉम वन पेरेंट दैट इज यू से मेल या फीमेल थ्रू द पोलन ग्रेन एंड स्मॉल टी फ्रॉम द अदर पेरेंट दैट इज थ्रू द यग फीमेल से यूनाइटेड फ्यूज होते हैं एंड प्रोड्यूस जाइगोट एंड दैट हैव वन कैपिटल टी अलील एंड अदर ए स्मॉल टी अलील. ये ऑलरेडी आपने पढ़ा है. अभी इधर ए कैपिटल टी है सो दिस इज वन गैमेट. सो हियर ए स्मॉल टी है सो दिस इज ए अनदर गैमेट. सो दे विल फ्यूज अभी फ्यूजन होगा फर्टिलाइजेशन तो इधर रिजल्ट क्या होगा कैपिटल टी एंड स्मॉल टी. सो दिस इज जायगोट. नाउ सी हियर अभी ये पेरेंट्स के ये कौन सा पेरेंट है सो दिस इज द पेरेंट कैपिटल टी टी पेयर में थे तो इधर मियोसिस हो गया तो ओनली कैपिटल टी. इधर भी पेरेंट क्या था
हियर इट इज ए स्मॉल टी टी पेरेंट था, स्मॉल टी टी, अगेन इधर मियोसिस हो गया, हियर मियोसिस, सो देयर फॉर सिंगल गैमेट, सिंगल जीन इन द गैमेट, तो ये दोनों गैमेट फ्यूज होते हैं, तो ये अभी देखो दिस इज कॉल्ड होमोजाइगस कंडीशन, सो दिस इज ऑल्सो ए होमोजाइगस कंडीशन, बट हियर इट इज डिफरेंट, इट इज कॉल्ड हेट्रोजाइगस कंडीशन, हम आगे जाएंगे, इट इज कॉल्ड हेट्रोजाइगस, ओके वो बाद में ही देखेंगे. सी द हाइब्रिड हैव कैपिटल टी स्मॉल टी, सिंस दीज हाइब्रिड्स कंटेन एलील्स विच एक्सप्रेस कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स एंड द प्लांट सच प्लांट्स आर कॉल्ड हेट्रोजाइगस प्लांट, ऐसे प्लांट्स को हम बोलते हैं हेट्रोजाइगस, तो होमोजाइगस दैट इज प्योर प्लांट एंड हेट्रोजाइगस दैट इज हाइब्रिड प्लांट, प्योर प्लांट सेम जीन्स दैट इज कैपिटल टी टी पेयर और हेट्रोजाइगस वन इज कैपिटल टी एंड वन इज स्मॉल टी एक्सेट्रा. नाउ हियर वन मोर साइंटिस्ट he used this method to understand the Mendel result and it is called as a Punnett square. It was developed by a British geneticist, Reginald C. Punnett. It is a graphical representation, graph say, to calculate the probability of all possible genotypes of offsprings in a genetic cross. The possible gametes are written on two sides. Okay, row or column, usually the top row and the left column, top row or left column. All possible combinations are represented in the boxes below in the each square. Now you just see Punnett square, see. So here it is a male gametes and here it is female gametes. Now see, this is pollen grain with one capital T, another with a small t. Then here that is dwarf a capital T, small t. So this is egg and this is gametes. That is male gamete. Now see, abhi ye a fuse hoga and result see capital T T that is tall. Abhi idhar ye capital T just to match this one. Okay, ye abhi capital T aur ye small t. So result kya hai idhar capital T small t. Dikhne mein heterozygous hai, lekin due to law of dominance wo tall banega. Then again here capital T. ए स्मॉल टी और इधर क्या आएगा देन दैट इज स्मॉल टी एंड स्मॉल टी सी वन टू थ्री आर टॉल एंड ओनली वन इज ए डॉर्फ सो ये पुनेट स्क्वायर ओके मेल अपर रो और फीमेल दैट इज लेफ्ट कॉलम सीन दैट इन पुनेट स्क्वायर वन फोर्थ ऑफ द रैंडम फर्टिलाइजेशन लीड टू कैपिटल टी टी एंड हाफ लीड टू कैपिटल टी स्मॉल टी and one fourth again small tt. Though the F1 have a genotype of capital T small t, but the phenotypic character seen is tall because of law of dominance. At F2, so the 3/4, kyunki ye dono, that is capital TT, and here this capital T small t, one t is there, of the plants are tall, where some of them are capital TT while others are capital T small t. The character capital T or tall is said to be dominant over the other allele that is small t or dwarf character, a trait. It is thus due to this genotypically half are capital T small t and only 1/4 are capital TT. ओके ऐसा इसीलिए रेशियो क्या आएगा देखो अभी सो जीनोटाइपिक रेशियो इज 1:2:1 एंड द फिनोटाइपिक रेशियो इज दैट इज 1/4 दैट इज कैपिटल टी टी हाफ कैपिटल टी स्मॉल टी एंड 1/4 स्मॉल टी टी दैट इज 3:1 ओके अगर इधर जीनोटाइपिक आप लिखेंगे दैट इज कैपिटल टी ये एक आता है देन That is capital T and small t, ये दो आते हैं और finally that is small t and small t. So this is a ratio 1:2:1. So genotypic ratio, phenotypic ratio. And this is the A plus B whole square, a mathematical formula. Okay, या ऐसा आप लिख सकते हैं Okay, mathematical formula आपको मालूम है A plus
बी ओके ए होल स्क्वायर, ये लगा के देखो आपको मिलेगा ना। सो वन मोर इज देयर दैट इज कॉल्ड टेस्ट क्रॉस। हाउ टू आइडेंटिफाई व्हाट इज द जीनोटाइपिक कंपोजिशन ऑफ एफ वन प्लांट, तो वो करने के लिए दे डन टेस्ट क्रॉस। फॉर एग्जाम्पल वेदर द टॉल प्लांट फ्रॉम द एफ वन और एफ टू, उसमें कैपिटल टी टी है और कैपिटल टी टी कैपिटल टी स्मॉल टी का कंपोजिशन है, ये आइडेंटिफाई करना है। टू डिटरमाइन द जीनोटाइप ऑफ टॉल प्लांट एट एफ टू द मेंडल क्रॉस, मेंडल ने क्या किया, क्रॉस किया द टॉल प्लांट फ्रॉम द एफ टू विथ द डॉर्फ प्लांट, जो एफ टू का कोई भी प्लांट है उसको डॉर्फ प्लांट से उन्होंने क्रॉस किया। सो दिस इज कॉल्ड ए टेस्ट क्रॉस। ओके दो एफ वन से वॉट एवर इट इज। सो इन ए टेस्ट क्रॉस, ओके इन ए टेस्ट क्रॉस एन ऑर्गेनिज्म दैट इज बी प्लांट्स वेर शोइंग ए डोमिनेंट फिनोटाइप एंड हुज जीनोटाइप इज टू बी डिटरमाइंड इज क्रॉस्ड विथ, ओके क्रॉस्ड विथ ए प्यूअर, बिकॉज रिसेसिव इज ऑलवेज प्यूअर इंस्टेड ऑफ सेल्फ क्रॉसिंग, एफ वन को भी किया या वॉट एवर इट इज। सो द रिजल्ट ऑफ टिपिकल टेस्ट क्रॉस, अगर वायलेट लेंगे वायलेट कलर फ्लावर इज डोमिनेंट ओवर ए वाइट कलर फ्लावर कैपिटल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू, देखो यहाँ पे। सो दिस इज होमोजाइगस रिसेसिव और ये है हेट्रोजाइगस, होमोजाइगस रिसेसिव ये भी है। अभी ये अननोन है, इसका हमें आइडेंटिफाई करना है ना। इधर अभी स्मॉल डब्ल्यू डब्ल्यू, अभी इधर अगर ये पॉसिबल है कैपिटल डब्ल्यू डब्ल्यू तो ऑल विल बी वायलेट, लेकिन अगर इसके जीनोटाइप हेट्रोजाइगस है दैट इज कैपिटल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू हेट्रोजाइगस देन देर इज ए 50% वायलेट एंड 50% वाइट। देयरफॉर सो दिस इज द रिजल्ट, ऑल फ्लावर्स आर वायलेट, हियर हाफ ऑफ द फ्लावर्स आर वायलेट एंड हाफ ऑफ द फ्लावर्स आर वाइट। सो द अननोन फ्लावर इज होमोजाइगस बोलेंगे 100% आता है तो, अगर 50-50% आता है सो द अननोन फ्लावर इज हेट्रोजाइगस। सो देयरफॉर द टेस्ट क्रॉस इज यूज टू आइडेंटिफाई वेदर द ऑफस्प्रिंग इज होमोजाइगस कंडीशन है या हेट्रोजाइगस कंडीशन है, या इन अनदर वर्ड टेस्ट क्रॉस इज यूज टू आइडेंटिफाई the genotypes of unknown plant by crossing the F1 plants with pure recessive parent, itna yaad rakho. So what the Mendel propose, so based on his observation on monohybrid cross, that is interaction between one gene, two general rules to consolidate his understanding of inheritance in monohybrid cross, and he called The principles or laws of inheritance. पहला है law of dominance और दूसरा है law of segregation. ये दो monohybrid के ऊपर आए, okay? Dihybrid के अलग है, वो हम बाद में देखेंगे. See पहला try to understand law of dominance. Characters are controlled by a discrete units और उन्होंने उसको नाम दिया factors. Today we are calling their genes. Factors occurs in pairs. Yani genes hamesha pair mein hote hain. That is 23 pair of chromosome. To chromosome ke andar genes hote hain. Abhi ye malum hai hame. Mendel ko malum nahi tha. In a dissimilar pair of factors, dissimilar. One member of the pair, yani tall or dwarf, dominates. That is dominant, the other and that is called recessive. उसके ऊपर वो भारी पड़ता है expression के समय. So the law of dominance is used to explain the expression of only one of the parental characters, या trait in mono, mono यानी single pair of contrasting characters, monohybrid cross in the F1 and the expression of both in F2. It also explains the proportion of 3:1 ratio obtained at the F2. And 3:1 is called monohybrid cross ratio. तो उसको आप monohybrid cross ratio बोल सकते हैं. Now what is law of segregation?
द अलील्स डू नॉट शो एनी ब्लेंडिंग, वो मिक्स नहीं होते, ब्लेंड नहीं होते हैं। इन बोथ द कैरेक्टर्स आर रिकवर्ड एज सच इन द एफ टू जनरेशन थ्रू वन ऑफ दीज इज नॉट सीन एट द एफ वन स्टेज। दो दो एफ वन में नहीं दिख रहा था, लेकिन एफ टू में वो एक्सप्रेस होता है। सो द पेरेंट कंटेन टू अलील्स, दैट इज कैपिटल टी स्मॉल टी, बट ड्यूरिंग गैमेट फॉर्मेशन द फैक्टर्स और एलील्स, या अभी हम क्या बोल रहे हैं, जीन्स ऑफ ए पेयर सेग्रीगेट सेपरेट फ्रॉम ईच अदर। जो डिप्लॉयड नंबर ऑफ क्रोमोजोम्स थे वो हैप्लॉयड में कन्वर्ट होते हैं। जब क्रोमोजोम सेपरेट होते हैं तो जीन्स भी सेपरेट होते हैं, फैक्टर्स भी सेपरेट होते हैं। अदर सच दैट द गैमेट रिसीव ओनली वन ऑफ द टू फैक्टर्स या टू जीन्स। सो द होमोजाइगस पेरेंट, होमोजाइगस है ना, विच इज हैविंग आइडेंटिकल प्रोड्यूस ऑल गैमेट्स आर सिमिलर 100% सेम, बट अ हेट्रोजाइगस यानी विच इज हैविंग टू डिफरेंट अलील्स, वन प्रोड्यूस टू काइंड्स ऑफ गैमेट्स ईच हैविंग वन अलील विद इक्वल प्रोपोर्शन, दैट इज कैपिटल टी स्मॉल टी, बराबर रेशियो में होता है। ओके व्हाई? सी मेंडल इज अनेबल टू पब्लिश इज वर्क। मेंडल का वर्क किसी को मालूम नहीं था। सो मेंडल पब्लिश्ड इज वर्क ऑन इनहेरिटेंस ऑफ कैरेक्टर इन 1865, बट फॉर सेवरल रीजंस ही रिमेन अनरिकग्नाइज्ड टिल 1900। क्या कारण है? इन 1900 द थ्री साइंटिस्ट डीवेरिस कोरेंस एंड वैन टेसरमार्क इंडिपेंडेंटली अलग अलग रीडिस्कवर्ड द मेंडलियन रिजल्ट ऑन द इनहेरिटेंस ऑफ कैरेक्टर्स। नॉट ओनली पी प्लांट, अलग अलग प्लांट पे उन्होंने रीडिस्कवर किया, ये तीनों साइंटिस्ट। ओके कौन कौन? डीवेरिस कोरेंस और टेसरमार्क। क्यों उतना फेमस नहीं था मेंडल, क्यों उसको रिकॉग्नाइज नहीं किया? सी द रीजंस। पहला, कम्युनिकेशन वॉज नॉट ईजी। आज के समय में जितना हम कम्युनिकेट कर सकते हैं उस जमाने में नहीं था। हिज कंसेप्ट ऑफ जीन्स या फैक्टर्स जो उन्होंने नाम दिया इज ए स्टेबल, उन्होंने बोला स्टेबल है और डिस्क्रीट यूनिट्स हैं। मेंडल अप्रोच, उन्होंने पहली बार मैथमेटिक्स का यूज किया टू एक्सप्लेन द बायोलॉजिकल फिनोमिना वॉज टोटली न्यू कंसेप्ट and which is unacceptable to many of the biologists during that time. इसीलिए मेंडल कुछ भी बोल रहा है। मेंडल वर्क सजेस्टेड दैट द फैक्टर्स या जीन्स वेर डिस्क्रीट यूनिट एंड ही कुड नॉट प्रोवाइड, बोला लेकिन नो एविडेंसेस। और साइंस में बिना एविडेंसेस से कुछ नहीं होता। नो एनी फिजिकल प्रूफ फॉर द एग्जिस्टेंस ऑफ द फैक्टर्स टू से वाट दे आर मेड अप ऑफ, क्योंकि उस समय नो वन नोस क्रोमोसोम, नो वन नोस, ओके माइक्रोस्कोप भी नहीं था उस समय, माइटोसिस मालूम नहीं, मियोसिस मालूम नहीं, फिर भी उन्होंने रीजंस लगाया। ओके सो उसके बाद 1900 के बाद मेंडल के वर्क सही निकला, लेकिन उसमें डिविएशन आए। सो डिविएशन फ्रॉम मेंडल रेशियो एंड दिस वी विल गोइंग टू डिस्कस इन माई सेकेंड सेशन। ओके सो थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग दिस सेशन एंड आई होप यू अंडरस्टैंड। अगर आपको पसंद आता है सो प्लीज डू सब्सक्राइब द बायोलॉजी ओके ऑनलाइन क्लासेस बाय गोपाल। ओके थैंक यू, फिर मिलेंगे।